तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व ख़वातीन, आप देख रहे हैं द कार रेडियो इंडस्ट्री चैनल। इस चैनल के तवस्सुस से आपको बताएंगे P03012345 अगर 6 सिलेंडर की कार है तो उसमें 6 आपके प्लग स्पार्क प्लग डलेंगे। और याद रखें, जब गाड़ी मिसफायर कर रही हो और आपकी गाड़ी शेकिंग कर रही हो ऑन द रोड, तो इसका मतलब ये है कि उसके प्लग शुड बी चेंज। क्योंकि ये देखें, अब हमजा भाई आपको दिखाएंगे इस प्लग की हालत। देखें कितनी ख़राब हो चुकी थी, ये बिल्कुल जल चुका है। ये क्या करता है, आपके ऑयल को जलाता है, ऑयल आपका बर्न होके उड़ जाता है, वो इसी वजह से होता है। ये देखें, ये हमने अच्छी कंपनी के निकाले हैं क्योंकि ये भी हर चीज़ का एक एक्सपायरी डेट होती है। तो ये डेंसो के हैं, आप नोट कर लें, FK20HBR11। जब ये आप बोल के लेंगे, ये आपको थोड़े महंगे पड़ेंगे, $23 का एक है, लेकिन आपकी गाड़ी बहुत अच्छी हो जाएगी। और अगर आप कमर्शियल पे लेते हैं तो ये $20 का आपको मिल जाएगा, क्योंकि पहले ये $12 का था, लेकिन अब महंगा हो गया है, हर चीज़ महंगी हो गई है। तो अब आप इसको चेंज करें और अपनी गाड़ी में फ़र्क देखें। आपकी गाड़ी बिल्कुल नॉर्मल चलेगी। अगर मिसफायर कर रही है, मिसफायर के सारे कोड मैंने आपको बता दिए। P0301 से स्टार्ट होता है, 2 3 4 5 6। तो इसमें ये होता है, अगर आपकी गाड़ी स्टिल मिसफायर कर रही है तो आप उसका कोड चेक करें और उस कोड का कॉइल भी चेंज करें। 13/32। ये वाले नट के लिए चाहिए। ये और ये दिखाना ज़रा वीडियो में। ये देखो, ये दोनों में फ़र्क कितना ज़्यादा फ़र्क है। हालांकि ये डेंजो कंपनी का है, $20। ये फ़र्क है, तो इसको चेंज करना ज़रूरी है, नेसेसरी। हाँ, ये मेरा ख्याल है 1 लाख माइल चला लिया होगा उस पर, इतना हाल हुआ होगा। हाँ, ये मिसफायर हुआ है, जिसकी वजह से कॉइल भी ख़त्म हो गया इसका। बिल्कुल, ये भाई हमारे आसान भाई निकाल रहे हैं। ये देखें, बिल्कुल न्यू। और इसमें और उसमें फ़र्क देखिए आप। तो ये वजह होती है, ये देखें कितना ऑयल खा रहा था ये। इसको चेंज करना नेसेसरी है। $122 लगाएं और अपनी गाड़ी को न्यू बनाएं। बिल्कुल तेरी उफ भैया, ये देखें, यही ऑयल को सक कर रहा था और जिसकी वजह से सारा ऑयल आपका बर्न होके उड़ रहा था। ये कॉइल हम निकाल रहे हैं। ये देखें, ये कॉइल के साथ हमने साथ में ये लूज कर दिया, लूज कर दिया हमने। और ये इजी वे, बहुत सबसे इजी वो वे है। मैग्नेट से भी आप खींच के निकाल सकते हैं। ये देखें, ये इस तरह से चिपक जाएगा और इस तरह से मैग्नेट के जरिए हम निकाल गए अंदर। रेडी स्प्रेडी गो। चलो भाई, 1 लग गया हमारा और अभी 5 बाकी हैं। तो 3 तो आराम से लग जाएंगे यहाँ के, और वो 3 के लिए हमें खोलना पड़ेगा। और खोलना पड़ेगा, सब चेंज करनी, क्योंकि हालत तो देख लीजिए कितनी बुरी। फिर ये लगा दें तो इजियर हो आपके लिए। ये हो गया फिक्स। आगे आराम से तब जाके आपकी गाड़ी मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी और मिसफायर नहीं करेगी। और आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह।